बच्चों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल टीचर माइंड। आज हम सीखेंगे घरेलू जानवरों के नाम, फॉर्म, एनिमल्स नेम, उर्दू और इंग्लिश में। बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ, बड़ा मजा आने वाला है। और कलर नेम, चलो स्टार्ट करते हैं। ये हमारे कलर कौन से हैं बताते हैं हम। बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। लाइट ब्राउन, लाइट ब्राउन, ग्रीन, ग्रीन, येलो, येलो, ब्लू, ब्लू, रेड, रेड, पिंक, पिंक। ठीक हो गया। आगे काम स्टार्ट करते हैं। कलर एनिमल्स नेम। सी फॉर काओ, क्या है? सी फॉर काओ, उर्दू में गायें। बी फॉर बैफलो, उर्दू में भैंस। जी फॉर गोट, उर्दू में बकरी। एस फॉर शीप, उर्दू में भेड़। एच फॉर हॉर्स, उर्दू में घोड़ा। सी फॉर कामिल, उर्दू में ऊंट। एच फॉर हैन, उर्दू में मुर्गी। आर फॉर रूस्टर, उर्दू में मुर्गा, मुर्ग। डी फॉर डक, उर्दू में बतख। आर फॉर रॉबिट, उर्दू में खरगोश। मेरे साथ दोबारा रिपीट करें। उर्दू में भैंस, गाय, भेड़, बकरी, ऊंट, घोड़ा, मुर्ग, मुर्गी, खरगोश, बतख। अब मेरे साथ इंग्लिश में एनिमल्स नेम रिपीट करें। काओ, बैफलो, गोट, शीप, हॉर्स, कैमल, हैन, रोस्टर, डक, रॉबिट। हमारा काम पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें। कल फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।